ये गाय इस पेड़ पर लगे मधुमक्खी के शहद को खा रही होती है। तभी मधुमक्खियां गाय पर हमला कर देती हैं, जिससे गाय उछलने लगती हैं। फिर गाय इधर उधर भागने लगती है, लेकिन मधुमक्खियां गाय का पीछा नहीं छोड़ती हैं। गाय दर्द से बहुत चिल्लाती है। फिर एक आदमी की नज़र गाय पर पड़ती है और तुरंत रेस्क्यू टीम को कॉल करता है। रेस्क्यू टीम जल्दी से आती है और गाय को मधुमक्खियों से बचाने लगती है और गाय के ऊपर लगे मधुमक्खी को साफ कर देती है और गाय ठीक हो जाती है। ये क्या दोस्तों, आपने इस रेस्क्यू टीम के लिए लाइक सब्सक्राइब नहीं